ये थिला किछि आसन एवं किछि प्राणायाम क्रम किंतु दर्शक बंधु सब बेले मन रखु जेहेतु ये दिन आसूची थंडा दिन आसूची भाइरस तो निहाती कम से कम बॉडी भर आसो इम्यूनिटी बढ़ाई ये प्रक्रिया तो करेंगे ता सहित सकाळु खंडे अदा आउ हलदी खंडे एवं रसुण गोटे पाखुड़ा एक चोबेकी उषुम पानी प्रयोग करूँ मझिरे मझिरे जदि प्रत्येक दिन न हो पारुची सप्ताह मिनिमम 2 ରୁ 3 थर करूँ आउ गोटे ऑप्शन अच्छी आपण पाखे उषुम पानी रे फाळे लेंबू चिपुड़ी ताकू कहतु इन्फेक्शन कटिज लंग्स प्रोब्लेम ताकू ठीक कर डाइजेशन ठीक हम या ये जो शीत दिन आसवा द्वारा कौन हुए जो भाइरस आसे आमको सबकि गड़बड़ कर दिए आमर मेटाबॉलिक सिस्टम गड़बड़ कर दिए लंग्स को इन्फेक्शन कर पकाए ये किसी रिमेडी जदि करूँ निश्चित भाव में समाधान हो पारे।